Hello students, welcome back to my channel Sukriti EduTech. Today in this video we will learn about the divisibility rule from 2 to 7. So let us start the video. As you all know, any number the last digit of which is either even or zero is divisible by 2. So the examples can be 14. 14 is an even number, can be divided by 2. So any number the last digit of which is either even or zero is divisible by 2. Or aise bhi number jinke last mein zero hai, like 20, like 340, to jinke last mein zero hai, they can also be divided by 2. So let us next divisibility, that is divisibility by 3. In this divisibility, if the sum of the digits of a number is divisible by 3, the number is divisible by 3. For example, we have the number 321. And when we add all these numbers, jab inki digits ko hum add karte hain, 3 plus 2 plus 1 is 6. And 6 can be divided by 3. Ek dusra example dekhte hain, 7356. Yahan par hum sari digits ko add karte hain, 7 plus 3 plus 5 plus 6, so hamara sum 21 hai. 21 can be divided by 3. So this is the rule of divisibility by 3. Next is divisibility by 4. 4 se divisibility, koi bhi number 4 se divide hota hai ya nahi, uske liye hume last ke 2 digit dekhne hote hain. If the last 2 digit of a number is divisible by 4, then the number is also divisible by 4. Iske alawa kya hota hai? कि अगर किसी भी नंबर के लास्ट में 2 या उससे ज्यादा जीरोस हैं तो वो भी नंबर 4 से डिविजिबल होता है. जैसे हमारे पास एग्जांपल है 6428, द लास्ट टू डिजिट्स आर 28. 28 कैन बी डिवाइडेड बाय 4, देन द नंबर इज आल्सो डिविजिबल बाय 4. तो ये नंबर 4 से डिविजिबल है. जैसे कि नेक्स्ट एग्जांपल है 6300, यहां पर 2 जीरोस हैं, मिनिमम 2 जीरोस हैं या फिर उससे ज्यादा भी 2 से ज्यादा हैं, तो वो नंबर भी 4 से इजीली डिवाइड हो सकता है. तो दिस वाज अबाउट द डिविजिबिलिटी बाय 4. डिविजिबिलिटी बाय 5. कोई भी नंबर जिसके लास्ट में 5 या 0 है, द नंबर इज डिविजिबल बाय 5. इफ अ नंबर एंड्स इन 5 और 0, द नंबर इज डिविजिबल बाय 5. फॉर एग्जांपल हमारे पास नंबर है 2650, तो इसमें लास्ट में 0 है, 0, it can be divided by 5. Or next number if 9435, to last mein 5 hai, so it can also be divided by 5. This was the divisibility by 5. Now we will see the divisibility by 6. 6 se number koi bhi number divide hota hai ya nahi, uske liye us number ka 2 or 3 dono se divide hona zaruri hai. If a number is divisible by both 2 and 3, the number is also divisible by 6. इसमें 2 के लिए तो ये है कि कोई भी नंबर इवन है तो वो तो 2 से डिविजिबल है. इसके अलावा 3 की डिविजिबिलिटी हमको पता है कि जब हम सारे डिजिट्स को ऐड करते हैं तो अगर ऐसा सम आता है जिस जो 3 से डिवाइड होता है तो वो नंबर 6 से भी डिवाइड होता है. इसमें हम देख लेते हैं कि 1 + 5 + 6, आंसर इज 12, तो ये नंबर 3 से डिवाइड होता है. तो इसका मतलब दिस नंबर इज डिविजिबल बाय 2 एंड 3 बोथ. In the same way, this is not an even number. The unit digit is 3. So, ye 3 is not an even number. It can't be divided by 6. Kyunki ye 2 se divide nahi ho raha hai. 6 se divide hone ke liye 2 or 3 dono se divide hona zaruri hai. We will see the divisibility by 7. Divisibility by 7 ke liye hum isko steps mein batayenge ki kaise isko karna hai. To main aapko batati hu ki let us take an example. 154. हम देखेंगे कि ये नंबर 7 से डिवाइड होता है या नहीं बाय द डिविजिबिलिटी रूल. कि 154 इसमें कुछ रूल ये है कि अगर हम इसमें एक चीज ध्यान रखेंगे कि 2 इज यूज्ड एज अ की डिजिट, उसको हम एक की डिजिट के रूप में यूज करेंगे. तो इसमें हम एक स्टेप में ये करेंगे कि जो हमारे पास 154 है, इसमें हम 4 यूनिट डिजिट को अलग करेंगे और रेस्ट ऑफ द नंबर अलग लिखेंगे, 15 और 4.
मैंने किया कि मैंने इसमें 154 में 15 को अलग लिखा है और 4 को अलग. नाउ आई विल यूज दिस 2 टू मल्टीप्लाई दिस यूनिट डिजिट और इसमें हमें इसे माइनस करना है. तो 15 माइनस 8 व्हाट कम्स 7. तो 7 ऑब्वियसली कैन बी डिवाइडेड बाय 7. तो ये 154 इज डिवाइडेड बाय 7. तो इसमें रूल यही है कि सबसे पहले जो भी नंबर है उस नंबर से हम यूनिट डिजिट को अलग लिखेंगे, रेस्ट ऑफ द नंबर अलग लिखेंगे और यूनिट डिजिट को 2 से मल्टीप्लाई करते हैं. 2 से मल्टीप्लाई करते हैं और रेस्ट ऑफ द नंबर से जब उस प्रोडक्ट को हम सब्ट्रैक्ट करते हैं देन वी गॉट. अगर हमें ऐसा नंबर मिलता है जो 7 से डिवाइड हो जाता है तो दैट नंबर इज डिविजिबल बाय 7. लेट अस सी अनदर एग्जांपल. सेकेंड एग्जाम्पल हम देखते हैं 3724. चलिए देखते हैं ये डिवाइड होता है यानी सेम स्टेप्स करेंगे. इसमें अगर 4 डिजिट है तो 3 डिजिट को अलग लिखेंगे 372 और इसमें माइनस करेंगे और यूनिट डिजिट को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे. 372 माइनस 8 दैट कम्स 364. सॉरी 372 इज हियर. तो 372 माइनस 8 दैट इज 364 एंड 364 नाउ यू कांट चेक वेदर इट इज डिविजिबल बाय 7 और नॉट. तो एक स्टेप और कर लेते हैं. 364 में से 36 को अलग लिखते हैं और 4 को फिर से 2 से मल्टीप्लाई करते हैं. अब 36 मल्टीप्लाई माइनस 8 तो हमारे पास आ जाता है 28. 28 कैन बी डिवाइडेड बाई 7. 7 4 जा 28 एंड 28 कैन बी डिवाइडेड बाई 7. तो ये नंबर भी 7 से डिविजिबल है. एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं हम. नेक्स्ट एग्जाम्पल इज 5201. सपोज करिए हमारे पास एक नंबर है 5201. वी विल ट्राई टू चेक वेदर इट इज डिविजिबल बाई 7 और नॉट. द सेम प्रोसेस वी विल डू. We can write these 3 digit at here and we can subtract 1 multiply by 2. Now we will get 120 minus 2 and the difference is 580. We can do one more step. 518 में से हम क्या करते हैं 51 माइनस 8 मल्टीप्लाई बाई 2. तो यहाँ पर हमारे पास आता है 51 माइनस 16 एंड आंसर इज 35. 35 कैन बी डिवाइडेड बाई 7 देन दिस नंबर इज ऑल्सो डिविजिबल बाई 7. सो दीज वर द डिविजिबिलिटी रूल फ्रॉम 2 टू 7. थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो. इफ यू लाइक माई वीडियोज प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. विल मीट यू in the next part of this video with the divisibility rule from 11 to 18. Thank you so much.